धरण में क्या बात करी थी कि पंजाब मुझे लगता है जीत जाएगी लेकिन पंजाब को आरसीबी ने हरा दिया और बड़े मुंह लटके हुए सबके मैंने कहा भाई वो ऊपर वाला जो बोलता है ना वही बोलता हूं तो फिर मुंबई के साथ हुआ सेकंड प्ले ऑफ तो हम जीत गए अब अगर ऐसे करके पंजाब आ गई है फाइनल में ऐसे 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 करके तो ऐसे ऐसे करके वो फाइनल जीत जाएगी लेकिन विराट कोहली एक ही प्लेयर है आरसीबी के पास बहुत अच्छी टीम है नो डाउट अबाउट इट मेरे लिए दोनों टीमें बहुत अहम है पर मैं पंजाब को इसे सपोर्ट करता हूं क्योंकि मैं पंजाबी हूं पहले हिंदुस्तानी हूं फिर पंजाबी हूं और सब बच्चे मुझे यूवी जैसे लगते हैं सब बच्चों को बहुत प्यार करता हूं विराट कोहली तो खैर क्या बात है माशाल्लाह भगवान उसको लंबी उम्र दे बहुत देर तक वो खेले अगर वो आउट नहीं हुआ तो काम खराब है बस गड़बड़ पंजाब किसी भी टीम के लिए आई थिंक अगर आरसीबी खेल रही है विराट कोहली आउट नहीं हुए तो गड़बड़ है फिर वो ढाई रन भी चेज कर देगा तीन भी रन चेज कर देगा पंजाब के पास टीम का कप्तान बहुत बढ़िया हमने उस दिन भी बात करी थी वंडरफुल कैप्टन अमेजिंग प्लेयर और पंजाब के पास वो कप्तान और विराट कोहली दोनों के बीच में ये गेम है मुझे लगता है कि कुछ ना कुछ टेंच है कि पंजाब जीत जाएगी हालांकि दोनों ही पहली बार फाइनल में आए हैं दोनों ने आज तक ट्रॉफी नहीं जीती मैं तो कह रहा था आधी आधी कर लेते यार इतने दोनों अच्छी टीम है बट पंजाब बीइंग अ पंजाबी मुझे पंजाब से लगाव भी यार दूसरी बात यह है कि पंजाब की जो टीम का कप्तान है वो बहुत ब्रिलियंट है अगर वहां विराट कोहली है तो यहाँ सुरेश अय्यर है हमारे पास अय्यर शुरेश अय्यर सराज अय्यर बड़ा कॉम्प्लीकेट नाम है पंजाब दोनों पंजाब शोटमैन दोनों जो प्लेयर हैं उनकी देखने वाली है सर तो इससे बड़ी क्या बात है फाइनल में ढेर सारा तो तो अरब करोड़ों अरब रुपया पैसा शहरत ग्लोरी सारी दुनिया देखेगी सारा हिंदुस्तान देखेगा तो मुझे लगता है कि दोनों कहा ना कहा ये दोनों जो प्लेयर हैं आपस में भिड़े अगर विराट कोहली कहीं से मैच जिता सकता है तो जिता सकता है आ, आ, बाकी आई थिंक अर्शदीप बॉलिंग वेरी वेल उसने पह, दूसरे पहले मैच में अच्छी अर्शति बोलिंग सो मुझे लगता है कि पंजाब जीत जाएगी कहीं ना कहीं विराट अगर जल्दी आउट हो गया तो फिर मामला गड़बड़ है आपको लगता है कि पंजाब की टीम को अगर जीतना है तो विराट को मेरा ख्याल पहली बात यह बैटिंग ट्रैक मिलना चाहिए और बैटिंग ट्रैक में अगर दो सौ ढाई सौ रन आप करते हो तो दो सौ ढाई सौ रन आजकल चेजेबल भी है सो मुझे लगता नहीं है मुझे मेरी एक थर्ड सेंस या सिक्स सेंस या एट सेंस जो भी है है वो ये कह रही कि पंजाब जीत जाए अहमदाबाद में खेला जा रहा है क्या लगता है की कैसी है अहमदाबाद की ग्राउंड कैसी और पहले बैटिंग करने वाले को तो करने बैटिंग बैटिंग मेरा ख्याल अहमदाबाद का स्टेडियम है वर्ल्ड का बेस्ट स्टेडियम है पहली बात दूसरी बात विकेट बड़ा अच्छा है एन्वायरमेंट बड़ी अच्छी है डेढ़ लाख की कैपेसिटी है उसकी और मेरा ख्याल जैम पैक्ट होगा क्योंकि टिकट तो मिल ही नहीं रही सो so, दूसरी बात यह है कि मैंने बोला कि प्लेयर्स तो सारे बहुत अच्छे हैं क्योंकि जो आईपीएल खेल रहे हैं वो तो सारे वर्ल्ड क्लास प्लेयर्स हैं बट कुछ लोग होते हैं जो मैटर करते हैं जैसे युवराज सिंह मैटर करता था इंडियन टीम में जब जीतते थे हम और सो तो मैं समझता हूं कि विराट एक ऐसा प्लेयर है वो कहीं से भी गेम चेंज कर सकता है वो नहीं आउट हुआ दस ओवर तो आप गए और सुरेश अगर नहीं दस ओवर आउट होगा तो फिर भी गए सो आई थिंक अगर दो सौ प्लस रन करेंगे तो एक बहुत कांटेदार मैच होने वाला है पर डाउन द लाइन कहीं मुझे लगता है कि अगर वो फील्डिंग अच्छी को कर गए या बोलिंग अच्छी कर गए या कैचेस अच्छे पकड़े गए तो वो टीम जीत जानी चाहिए और मुझे मैं अपने जो कार्ड्स हैं वो या अपनी जो मेरी सोच है या मेरी एट सेंस है वो ये कहती है कि पंजाब इस बार जीतेगी जीतें। कुछ ऐसा लग रहा है बात यह है पंजाब जीते कुछ ना ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੁਝ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਏਦਾਂ ਬਦਲ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਨਿਕਲ ਬਟ ਉਹ ਫਿਰ ਫਾਈਨਲ ਚ ਆ ਗਈ ਹੈ ਕੋਣ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਸੀ ਵੀ ਦੁਬਾਰਾ ਹੋਊਗਾ ਜੀ ਮੁੰਮੀ ਦਾ ਤਿੰਨ ਲੋਕ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਰੇ ਪੰਜਾਬ ਹਾਰ ਕੀ ਕਤਪ ਹੋ ਗਿਆ ਬਟ ਉਹ ਵਾਪਸ ਆ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਫੇਰ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਤਾਂ ਹੈ ਅਚਨ ਹੋਈ ਨਹੀਂ ਅਚਨ ਹੋਈ ਰਾਈਟੋਂ ਦ ਬਿਗਨਿੰਗ ਤੋਂ ਟੌਪ ਤੇ ਹੀ ਨੇ ਪਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜਾ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਠੇਡੇ ਠੁੱਡੇ ਖਾਂਦੀ ਆ ਗਈ ਹੈ ਫਾਈਨਲ ਚ ਫੇਰ ਜਾ ਇਦਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਮੁੰਦੀ ਦਾ 83 ਦਾ ਵਰਲਡ ਕੱਪ